सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल हृदिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे वीवो फ़ोन में ब्लूटूथ एयरबड्स में अगर आपको नो साउंड की प्रॉब्लम आती है तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। सो देखिए, जब आप लोग अपने वीवो डिवाइस में ब्लूटूथ एयरबड्स को कनेक्ट करते हैं, एयरबड्स तो कनेक्ट हो जाते हैं बट आपको वहाँ पे साउंड नहीं आता, ना ही कॉलिंग का साउंड आता, ना ही मीडिया साउंड आता। ठीक है, तो ये प्रॉब्लम ठीक करने के लिए आपको जाना है सबसे पहले अपने वीवो डिवाइस की सेटिंग्स पे। देन आपको सिस्टम पे क्लिक करना होगा एंड यहाँ पे आपको रीसेट ऑप्शंस पे क्लिक करना है। एंड जो आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलता है रीसेट वाईफाई मोबाइल इन ब्लूटूथ, ठीक है, यहाँ पे ब्लूटूथ भी ऐड है। तो आपको अपने डिवाइस में यह सेटिंग्स को रीसेट करना है। जैसे आप लोग यह सेटिंग्स को रीसेट करेंगे, जो भी गलत एक्टिविटी की वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही थी, सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा। देन आपकी ये प्रॉब्लम भी सॉर्ट आउट हो जाएगी। ओके, सो टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।